نضيء بنور رأى الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من ربك عزیز طلبا ہمارے مدارس اسلامیہ میں شوال کے مہینے سے تعلیم کا سلسلہ شروع ہوتا ہے شعبان کے مہینے میں یہ سلسلہ ختم ہوتا ہے اور رجب کے مہینے سے اس کا موسم بننا شروع ہو جاتا ہے رجب کے مہینے سے چھٹی کا موسم بننا کیا ہو جاتا ہے شروع ہو جاتا ہے اب سمجھ میں آیا بہت سارے پریشان تھے کہ یہ کون سا موسم ہے ابھی تو ٹھنڈی کا موسم چل رہا ہے تو جیسے بارش آنے سے پہلے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں ایسے ہی شعبان کا مہینہ آنے سے پہلے رجب سے چھٹی کی ہوائیں چلنا کیا ہو جاتی ہے شروع ہو جاتی ہے کتنے جلدی بولتے آپ اور چھٹی کی جو فضا بنتی ہے اور جو ہوائیں چلنا شروع ہوتی ہے تو ساتھ ساتھ میں مسابقات اور دیگر بہت سارے پروگراموں میں انعامات کی خوشبو بھی اس میں شامل ہو جاتی ہے ابھی مفتی صاحب اور قاری صاحب یہاں آنے سے پہلے مجھے حساب بتا رہے دونوں بولے یہ انعام ہوگا 18 لاکھ روپے انعام ہے حفظ کے طلبا مسابقات کا آپ کے تقریر کا یہ سارا انعام کتنا ہوتا ہے 18 لاکھ روپے ہوتا ہے بہرحال قرآن کریم اللہ کی مقدس کتاب ہے دنیا میں اگر فٹ بال کے پیچھے کروڑوں روپے خرچ کیے جا سکتے ہیں دنیا میں ناچ گانے کے پیچھے اگر لاکھوں روپے لٹائے جا سکتے ہیں تو اللہ کی کتاب کے لیے اگر طلبہ میں شوق اور طلبہ میں اس کا جذبہ پیدا ہو اس کے لیے اگر یہ رقم دی جائے تو وہاں پر اتنا لٹانے کے بعد بھی گناہ ہے اور یہاں پر اتنا دینے کے بعد دینے والے کو بھی ثواب اور لینے والے کو بھی ثواب دینے والا بھی محروم نہیں اور لینے والا بھی محروم رہے یعنی کتنا پیارا سودا ہے سودے میں کوئی ایک نفع میں ہوتا ہے ایک نقصان میں ہوتا ہے اگر 10 روپے کی چیز کسی نے 15 روپے میں بیچ دی تو بیچنے والے کو 5 روپے نفع ہوا مگر خریدنے والے کو تو نقصان ہوا نا کہ بھائی وہ چیز اس کو کہیں سے 12 میں مل سکتی تھی مگر کتنے میں ملی اس کو تو ایک کو نفع ہوا اور ایک کو کیا ہوا نقصان ہو تو دنیا کے سودے میں ایسا ہی ہوتا ہے مگر آخرت کے سودے میں ایسا نہیں ہوتا ہے کیوں اس لیے کہ انسان یہ کنجوس مکھی چوس ہے اور اللہ کے یہاں پر کنجوس ہونے کا کوئی سوال پیدا ہوتا نہیں وہ خزائنہ لا تنفد اللہ کے خزانے ختم ہوتے نہیں بہرحال جامعہ کے نظام کے مطابق مسابقات کے ساتھ ساتھ
अवाबीन का भी निजाम होता है कि हाफिज होने वाले तलबा इनमें अक्सर तो सुनाते हैं मगर कुछ गुल्ली भी मारते होंगे, कुछ क्या करते होंगे, गुल्ली भी मारते होंगे। ऐसा नहीं है कि सब दूध के धोए हुए हैं, बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो ऐसे पढ़ते होंगे कुछ भी, हजरत आए तो शुरू कर देते होंगे पढ़ना, बाकी ऐसे ही खड़े रहे। बहरहाल वो तो अब अल्लाह जाने और आप जाने, मा बैन कब बैन अल्लाह। लेकिन जामिया का निजाम ये है कि आपको कुरान करीम अच्छा याद हो जाए, बेहतरीन कुरान याद हो, उसके लिए मुसाबकात करवाए जाते हैं, उसके लिए इजाजा करवाया जाता है, उसके लिए अवाबीन में पढ़ाया जाता है। हमारे वालिद साहब अल्लाह उनकी उम्र को दराज फरमाए, आपने बुजुर्गों से सुन रखा है, किताबों में भी लिखा हुआ है कि अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो हाफिज होने के बाद उसे कुरान याद रहे, पक्का कुरान याद और कच्चा ना हो, इसलिए कि हाफिज होना ये आसान है, अगर कि ये भी मुश्किल है, मगर उसे याद रखना ये और ज्यादा मुश्किल है। तो हमारे वाली साहब फरमाते हैं कि बहुत सारे बुजुर्गों को देखा मैंने, हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह और उनके अलावा हज़रत मौलाना असदुल्ला साहब जो मज़ाहिलूम सहारनपुर के नाज़िम थे, नाज़िम साहब से मशहूर थे, तो फरमाते हैं कि ये लोग अवाबीन में पूरा साल कुरान पढ़ते थे और नमाजों में कुरान पढ़ते थे। और फरमाते हैं कि बुजुर्गों ने कहा कि जो शख्स कुरान करीम को पाबंदी के साथ नमाजों में पढ़ने का आदि बन जाए वो मौत तक कुरान भूल नहीं सकता है, वो मौत तक कुरान भूल नहीं सकता। और बहुत आसान है, जरूरी नहीं है कि आप, अभी मैं वहां बैठा था वाली साहब के पास, तो मुफ्ती साहब वहां आए मेरे पास, तो वालिद साहब ने फौरन पूछा क्या काम है। मैंने कहा कि तलबा अवाबीन में कुरान खत्म हुआ है तो वो बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं, इसलिए कि आज खाली बयान नहीं, बयान के साथ कुछ मिलने वाला भी है, बयान के साथ इनको आइसक्रीम भी खाने वाली है, अच्छी क्वालिटी की आइसक्रीम सूरत से आई है तो वो भी इनको मिलने वाली है। अच्छा अच्छा, तो फौरन कहा कि तलबा से कहो कि वो ऐसा नहीं कि आपके लिए यहां पर निजाम बनाया, आप एक इंसान को किसी चीज का जुनून सवार होता है इसको कहते हैं फिक्र। हालांकि बहुत तकलीफ में थे, उनका हाथ में तकलीफ थी, पांव में जख्म हो गया, डॉक्टर उनको ड्रेसिंग कर रहा था यहां पर तकलीफ, मगर फिर भी क्या बोलते हैं कि तलबा से ये कहना कि आपको अवाबीन में कुरान यहां पर जामिया के निजाम के मुताबिक पढ़ाया गया। अब यहीं पर आप इसे छोड़ मत देना, बल्कि इन तलबा से ये कहो कि जिंदगी भर अवाबीन में कुरान की तिलावत की आदत बना ले और उसकी नियत और इरादा कर ले। समझ में आई बात? उनको कहो कैसा नहीं कि आज अवाबीन में खत्म हो गया, आइसक्रीम खाली, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत्अमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन, जज़ाकुमुल्लाह हजरत, बड़ी मजेदार आइसक्रीम खिलाई आपने। कहा नहीं, कहा तलबा से ये कहा जाए कि वो इसकी आदि हो जाए, किसके आदि हो जाए, अवाबीन। तो मैं आपको बता रहा था कि नमाज में कुरान करीम को पढ़ना और याद रखना आसान है। कैसे? फजर की नमाज में कितनी रकात है? चार, दो रकात सुन्नत, दो रकात फर्ज। अगर आप इमाम नहीं हैं तो आप अपनी नमाज कितनी पढ़ेंगे? दो रकात। आपको कुछ नहीं पढ़ना है, आपने कुरान शुरू किया अलिफ लाम मीम से, फजर की दो रकात में कितने रुकू पढ़ लिया आपने? दो रुकू, ज्यादा नहीं, कितना? दो रुकू।
दो फायदे हैं, सुन्नत की सुन्नत अदा होगी और आपके कुरान का दौर भी शुरू हो जाए। जोहर में कितनी सुन्नत है? जोहर से पहले 4 और जोहर के बाद 2 सुन्नत मुअक्कदा। अगर 6 रकात में आप 6 रुकू पढ़ते हैं तो फजर और जोहर में मिलाकर कितना हो गए? 8 रुकू, यानी आधा पारा हो गए। पहला रुकू छोटा सा है तो उसको आप मिला ले तो 9 रुकू हो जाते हैं, तो आधा पारा हो गया आपका। उसके बाद असर में 4 रकात सुन्नत है। आप बोले कि वो तो सुन्नत मुअक्कदा नहीं है, तो सुन्नत मुअक्कदा नहीं इसका मतलब नहीं पढ़ने का। अब आप कहें कि हजरत फर्ज पढ़ ले वही गनीमत है, कहा आप सुन्नत को मुअक्कदा तो ठीक है, गैर मुअक्कदा भी उठा के लाए। अरे भाई आदमी के पास वक्त है तो पढ़ने में क्या जाता है, छोटा कुरान आदमी अपने पास रखे जेब में और जल्दी से देख ले 4 रकात में 4 रुकू, कितना भी कच्चा हो 2 रुकू पढ़ ले जिसको कच्चा है वो। तो अगर 4 रुकू आपने पढ़ लिए तो और पाव पारा हो गए। मगरिब में 2 रकात और 2 रकात 4 रकात आपने अवाबीन पढ़ी तो कितना हो गया? पाव पारा हो गया, तो दूसरा पारा शुरू हो गया ना आपका, कि पहला खत्म हुआ। पहला मगरिब में आपका पहला पारा क्या हो जाता है? खत्म हो जाता। और ईशा में आप सुन्नत वितर वगैरह के अंदर में थोड़ा थोड़ा करके पढ़े तो अगर आप पूरे दिन में कम अज कम 1 पारा और कच्चा है तो आधा पारा और अच्छा कुरान याद है तो 1.5 पारा आप आराम से सुन्नतों में पढ़ सकते। अरे पढ़ सकते हैं ना, अगर आपने पढ़ना शुरू किया चाहे हाफिज हो चाहे हाफिज ना हो, अगर आपको पक्का है तो जाहिर सी बात है 20 दिन में आपका कुरान क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा और 20 दिन में खत्म हो जाएगा। और 1 पारा पढ़े तो कितने दिन में खत्म होगा? 30 दिन में। और नमाज में जब आप, अब जाहिर सी बात है कि साल में अगर आप 12 मरतबा कुरान पढ़ लेंगे नमाज में तो आप खुद सोचो आपका कुरान पक्का होगा या कच्चा होगा? अरे पक्का नहीं, एकदम पक्का। कैसा हो जाएगा? तो इसलिए कुरान करीम को देखो, तू ही ना चाहे तो बहाने हजार, जब आदमी नहीं चाहे तो छोटे से छोटा काम भी नहीं कर सकता है, और जो आदमी करने पर आए तो वो बड़े से बड़ा काम क्या करता है? कर देता है। तो ये इंसान के इरादे पर, इंसान की नीयत पर है कि इंसान इरादा नीयत और हिम्मत क्या करता है। तो अब जाहिर सी बात है वो फिजा लिखा फलियतना फसिल मुतनाफिसून, कुरान करीम कहता है ऐसी ही चीजों में एक दूसरे से आगे बढ़ने की क्या करनी चाहिए? कोशिश करनी चाहिए। लिहाजा अवाबीन में जो नमाज में कुरान पढ़ने की आपको आदत डाली गई है, चाहे गैर हाफिज बच्चे जो अभी पूरा होने नहीं हुआ है, उन बच्चों को भी अभी से नमाज में कुरान पढ़ने की आदत बना लेनी चाहिए। बनाएंगे भाई इंशाल्लाह, इससे आपकी सुन्नत का भी एहतमाम होगा, सुन्नत पढ़ने का सवाब भी मिलेगा। हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स दिन में 12 रकात सुन्नत मुअक्कदा अदा कर ले तो मरने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे ये कहेंगे कि तू जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जा। कितने रकात, कितनी बड़ी फजीलत है। अगर नहीं पढ़ते हम लोग फजर में 2, जोहर में 6, कितनी हुई? 8। मगरिब में 2, कितनी हुई? 10। और इशा में 2, कितनी हुई? 12। ये 12 रकात सुन्नत मुअक्कदा है। इस सुन्नत मुअक्कदा का अगर आदमी एहतिमाम करता है तो हदीस में हुजूर ने फरमाया कि जब वो मरेगा तो मरने के बाद उसे कहा जाएगा कि जन्नत के जितने दरवाजे हैं उसमें से जिसमें से चाहो आप एंट्री मार दो, जिसमें से चाहो क्या करो? एंट्री मार दो, अब जा सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं आपके लिए। अब आदमी सोचता है कि इतना सा अमल है, 12 रकात पढ़ने में सुपर फास्ट पढ़ने वाले को कितना टाइम लगता है? हमारी तो 1 मिनट में 1 रकात होती है ना, बहुत सारे लोग तो आधी मिनट में 1 रकात पढ़ते। मैंने आपको सुनाया था कि एक मरतबा
एक मस्जिद में एक इमाम साहब आलम तो पढ़ा था, याद है ना। तो एक साहब ने कहा कि मौल साहब वो एक मस्जिद में मैं अलम तड़ा पढ़ा तो बहुत भारी अलम तड़ा पढ़ा। मैं बोला हल्की और भारी अलम तड़ा क्या होती है? तो बोले 12 मिनट में वितर के साथ मस्जिद के बाहर। मैंने कहा कि बोलता तो दीवाना सुनता भी दीवाना। अगर कोई मैं कहूं कि 12 मिनट में नमाज हो जाए 20 रकात और प्लस 3 रकात वितर 23 रकात, तो मेरी तो समझ में आता। अच्छा वो साहब भी बड़े शाने निकले, उन्होंने क्या किया मुझे फोन पर कहा, दूसरे दिन वहां नमाज पढ़ने गए और रिकॉर्ड कर लिया और रिकॉर्ड करके मेरे को भेजा और फिर साथ में मैसेज भेजा, बोले मैंने तो 12 मिनट कहा था 11 मिनट में खत्म हो गया आज तो। ग्यारह मिनट में क्या हो गया? अब उसको सुनो तो ऐसा लगता ही नहीं कि ये आदमी कुरान पढ़ता है। कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह बोल ले। अल्हम्दु और जालिम, उसके अलावा बीच में पढ़ा नहीं पढ़ा क्या पढ़ा, अरबी में उर्दू में फारसी में अंग्रेजी में कुछ पता नहीं, खत्म। तो फिर मैंने उनको मैसेज किया, मैं बोला इनके पीछे जितने लोग नमाज पढ़ते एक ही भी नमाज नहीं हुई, नमाज फासिल हुई, नमाज हुई आज तक के। तो फिर वो साहब वो भी बहुत भारी वही खड़े खड़े सब इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, इंक्वायरी कर रहे। तो फिर उन मैसेज करते बोले हजरत ये हजरत तो यहां पर 25 साल से ऐसी तरावी पढ़ा रहे। मैं बोला 25 साल में एक की भी तरावी नहीं हुई, जितने लोगों ने पढ़ी। और कहा हजरत क्या बताए आपको, सबसे ज्यादा भीड़ यही होती है। सबसे ज्यादा भीड़ पूरे शहर में, सबसे ज्यादा नमाजी रमजान में तरावी के लिए इसी मस्जिद में आते हैं। मैंने कहा कि इमाम भी गुनेगार मुक्तदी भी गुनेगार, एक की भी नमाज हुई नहीं और नहीं होती है नमाज, मसला है। अरे भाई मखरज सही अदा ना हो बहुत सारी जगहों पर, जबर जेर उल्टा सुल्टा पढ़ लो आप तो नमाज अदा नहीं होगी। ये तो आपको समझ में ही नहीं आ गई क्या पढ़ा तो नमाज कैसे अदा होगी। एक आदमी ने तो अजीबोगरीब मैसेज भेजा, मोबाइल की दुनिया भी बड़ी खतरनाक है, बहुत संभल के रहने का। तो लॉकडाउन में घर में कोई तरावी पढ़ाने वाला नहीं, तो एक मौल साहब मिल गए उनको, बोले आप वहां हाफिज है? बोले अब वो तरावी पढ़ा रहे हैं, अब वो कुरान पढ़ रहे हैं, पहली दो आयत पढ़े वो और फिर उसके बाद बीच में कुछ भी अरबी में बना के कुछ भी पढ़े, कुरान ही नहीं। मैं मस्जिद में मिंबर रसूल के पास बोल, मैंने सुना उसको, और ऐसा नहीं कि कोई जौ किसी ने बनाया, वो हकीकत थी। तो और अच्छा हजरत ने कमाल इतना कि आदमी ऐसा बना सना कर तो आदमी आधी मिनट पाव मिनट पढ़े ना, दो दो तीन तीन मिनट तक ऐसे ही गाड़ी चलती रहे, कुछ भी कहीं से भी कुछ भी, इधर क्या है इधर पाव इधर से आधी इधर से पौनी उधर से, सब जोर जाड़ के कुछ भी पड़े। और महारत इतनी इसमें उस भाई को कि बराबर जोर जाड़ के कुछ भी ढोकम ठाक चलने दे गाड़ी, यानी पीछे वाले को बिल्कुल एहसास ना हो कि हजरत कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। फिर नीचे एक आदमी ने मैसेज लिखा, इसलिए कहते हैं कि कुरान के हाफिज होने चाहिए ज्यादा से ज्यादा, नहीं तो लोग इस तरह से बेवकूफ बनाएंगे आपको, लोग इस तरह से आपको क्या करेंगे बेवकूफ बनाए। तो ये दुनिया है बड़ी खतरनाक दुनिया है। तो इसलिए कुरान करीम यतलू नहु हक का तिलावत, कुरान कहता है उसकी ऐसी तिलावत करो जैसा कि उसकी तिलावत का हक। ये किसका कलाम है? अल्लाह का कलाम। जब आदमी कुरान पढ़ता है तो अल्लाह उससे गुफ्तगू करता है, हदीस में है कि जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो अल्लाह फरिश्तों से कहते हैं हम इधर आप दी, मेरा बंदा देखो मेरी तारीफ कर रहा,
अल्लाह क्यों कहते हैं ऐसा फरिश्तों को? इसलिए अल्लाह कहते हैं कि फरिश्तों ने कहा था ना अल्लाह से, इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, तो क्या कहा? आलू अतजालु फीहा मन युसिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, का आप जमीन में ऐसी मखलूक बनाओगे जो फसाद मचाएगी और खून बहाएगी? तो अल्लाह कहता है हम इधर आबदी, तुम तो कहते थे कि वो फसाद मचाएगा, देखो मेरी तारीफ कर रहा है जमीन पे जाके। तो अल्लाह कुरान पढ़ने वाले पर फरिश्तों के दरमियान रश्क करता है, देखो ये है मेरा बंदा, ये है देखो कुरान पढ़ रहा है। तो कुरान जितना अच्छे से पढ़ा जाए तजवीद के साथ, उसके तमाम चीजों की रियायत के साथ, उतना बंदा अल्लाह का महबूब बनता है। इसीलिए हमारे मुहद्दिसी ने लिखा है कि कुरान करीम से जो आदमी मोहब्बत करता है, कसरत से कुरान पढ़ता है, कुरान की खिदमत करता है, कहा उसको एक फायदा जरूर मिलता है दुनिया में, आखिरत में तो मिलेगा ही। वो फायदा ये कि उसकी उम्र चाहे 90 साल की हो चाहे 100 साल की हो, उसका दिमागी तवाजुन कभी खत्म नहीं होगा, उसका दिमागी तवाजुन कभी खत्म होगा, आखिर तक उसका जहन काम करता रहेगा। और फिर बहुत सारे किस्से इस सिलसिले में लिखे हैं। बहरहाल तो कहने का मतलब यह है कि जिन तलबा ने कुरान करीम को एहतमाम के साथ बेहतरीन अंदाज में इस पूरे एक महीने में रोजाना अवाबीन में कुरान करीम को सुनाया, तो तमाम के तमाम तलबा मुबारकबादी के मुस्तहिक है। जिन असातिज़ा ने निगरानी की उन्हें भी, उन तमाम के तमाम तलबा ने जितना पढ़ा उतना अजर उनको भी मिलेगा। इसलिए कि कुरान का पढ़ना, कुरान का सुनना, कुरान का समझना, ये सब के सब अपने अंदर सवाब को लिए हुए हैं। सब अपने अंदर किसको लिए हुए हैं? सवाब। आदमी इत्र लगाता है तो मैंने लगाया है, लेकिन इधर जितने बैठे उसको भी क्या होगी? खुशबू पहुंचेगी। तो जब एक इत्र खुशबू पहुंचा सकता है दूसरे को, तो अल्लाह का कलाम जिस जिस के कान में पड़ेगा अल्लाह उसको भी उसका अजर अता फरमाएगा। जैसे गाना सुनने से गुनाह मिलता है, ऐसे ही अल्लाह के कलाम को सुनने से सवाब मिलता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान के सुनने को मुस्तकिल इबादत करार दिया है। तब एक सहाबी से कहा कि कुरान सुनाओ मुझे, तो हजरत उबैय कहने लगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आपको सुनाऊं, वो अंत आपके ऊपर तो कुरान नाजिल होता है, मैं सुनाऊं आपको? तो कहा हां, अल्लाह ने मुझे कहा है कि मैं तुमसे कुरान सुनाऊं। तो भाई कहते हैं अलसम्मानी रब्बी, क्या मेरे रब ने मेरा नाम लिया? तो हुजूर ने कहा कि हां तुम्हारा नाम लिया। तो हजरत उबैय बिन काब रोने लगे। तो कुरान पढ़ने वाले से अल्लाह को कितनी मोहब्बत कि अल्लाह के रसूल को, इसलिए कि सहाबा में सबसे बेहतरीन कुरान पढ़ने वाले कौन थे? हजरत उबैय बिन काब। अकरअहुम लिकिताबिल्लाह उबैय बिन काब। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके बेहतरीन कुरान पढ़ने की वजह से उनसे इतनी मोहब्बत करते हैं कि अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि मेरे उबई से तुम कुरान सुन, मेरे उबई से तुम कुरान सुन। हजरत उसैद इब्न हुजैर रजी अल्लाह तआला बड़े प्यारे सहाबी थे अंसारी, वो एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और कहने लगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की नमाज में मैं कुरान पढ़ रहा था, मैं सफर से आ रहा था, मेरा बच्चा भी साथ में था, मेरा घोड़ा भी साथ में था, मैं कुरान पढ़ रहा था, तो थोड़ी देर के बाद देखा मैंने कि मुझे कुरान पढ़ने में बड़ा मजा आ रहा है, मगर मेरा घोड़ा भिदकने लगा। मैंने कोशिश की कि मैं पूरा करूं, मगर वो ज्यादा भिदकने लगा, तो मुझे डर लगा कि कहीं वो बच्चा बच्चे के ऊपर पांव ना रख दे। तो मैंने नमाज को खत्म किया, मैंने देखा तो वहां कुछ नहीं था। तो हुजूर ने मुस्कुराया और हुजूर ने कहा कि उसैद इब्न हुजैर तुम इतना प्यारा कुरान पढ़ रहे थे कि फरिश्ते आसमान से उस कुरान को सुनने के लिए नाजिल हुए, वो तुम्हें नजर नहीं आए, वो घोड़े का नजर आए, घोड़ा उन फरिश्तों को देखकर भिदक गया। घोड़ा उन फरिश्तों को देखकर क्या हो रहा था? वो भिदक रहा। तो ऐसा कुरान पढ़ते थे सहाबा। कैसा कुरान? कि आसमान से फरिश्ते उनका कुरान सुनने के लिए जमीन पर आ जाते थे, भाई उसैद इब्न हुजैर कुरान पढ़।
तो इसलिए ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का एहसान है आप पर, मुझ पर, हम सब पर, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम सबको अपनी किताब से वाबस्ता किया। वरना दुनिया में लाखों करोड़ों ऐसे नौजवान, ऐसे बच्चे हैं, कोई सड़कों पर घूम रहा है, कोई फैक्ट्रियों में काम कर रहा है, कोई चाय की दुकान के अंदर में ग्लास धो रहा है, कोई होटलों के अंदर में पोछा लगा रहा है, कोई क्या कर रहा है, मगर अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे वालिदैन को कि उन्होंने उन सब जगहों से हमें नहीं भेजकर, उन्होंने कहां पर भेजा, कुरान को पढ़ने पढ़ाने के लिए यहां पर भेजा। हम अपने वालिदैन के एहसान को कभी फरामोश नहीं करते, ना वालिदैन के एहसान को फरामोश कर सकते हैं और न ही अल्लाह के एहसान को हम कभी चुका सकते हैं। बस इसका एक ही तरीका है कि हम कुरान करीम पढ़ें, जब घर पर जाएं अपने घर वालों को भी कुरान सिखाए, उनके सामने भी बेहतरीन अंदाज में कुरान पढ़े, तो उनको ऐसा महसूस हो कि हमारा बच्चा पढ़ने के लिए गया और पढ़कर आया और हमें भी सुना रहा। आपके पूरे घर का माहौल आपके जाने से क्या हो जाना चाहिए, बदल जाना चाहिए। आप सबको फजर में आप उठ जाने चाहिए, घर पर जाए चलो उठो, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। सब सोते पड़े रहते, नमाज नहीं पढ़ते हो, सबको उठाओ नमाज पढ़े, नमाज पढ़कर आए आप कुरान लेके पढ़ने के लिए और सबको बोलो चलो सब यासीन पढ़ो। आप घर में दो महीने, एक महीने, 15 दिन 20 दिन रहे, अगर आप घर में ऐसा करेंगे तो अल्लाह की कसम आपके वालिदैन को ऐसी खुशी होगी कि उस खुशी के मुकाबले में कोई और खुशी नहीं हो सकती कि मेरा बच्चा देखो मेरे पूरे घर को कुरान पढ़ा है, मेरे पूरे घर में क्या कर रहा है। तो ऐसे कुरान रच और बस जाना चाहिए। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको कुरान करीम कसरत से इस तरह से पढ़ने की तौफीक मरहमत फरमाए जैसा कि उसके पढ़ने का हक है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत आपने जो कुरान पढ़ा उसका अजर व सवाब हमारे तहफीजुल कुरान के रूह रवां हाफिज इसहाक साहब नवरल्लाहु मरकदहू को भी उसका अजर पहुंचाए, दारुल कुरान जिन अहबाब ने बनाया, हमारे इकबाल भाई, अनवर भाई, रफीक भाई, तीन भाइयों ने मिलकर, उनमें से अनवर भाई इस दुनिया से रहलत फरमा चुके हैं, अल्लाह उनको भी उसका अजर अता फरमाए। और जो अहबाब जिंदा है अल्लाह कुरान करीम की आपकी तिलावत की बरकत से उन्हें दुनिया में भी हर किस्म की आफत बला मुसीबत से हिफाजत फरमाए। और जितने लोगों ने भी आपकी कफालत की है, चाहे हिंदुस्तान के हो, चाहे बरतानिया के हो, चाहे अफ्रीका के हो, चाहे कनाडा के हो, चाहे दुनिया के जिस हिस्से से भी वो ताल्लुक रखते हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उन सब को भी आपके कुरान के पढ़ने पर नेकियां और अजर अता फरमाए और उन सब के मसाइब और परेशानियों को दूर फरमाए। और अल्लाह हर किस्म की आफत और बला से हिफाजत फरमा कर उनकी तिजारतों में और उनके रिस्क हालात में खूब बरकत अता फरमाए। अल्लाह हम सब से राजी हो जाए, ऐसे अमाल की तौफीक मरहमत फरमाए। एक मुसीबत में 210 नाम आए हैं तो वो हमारे जामिया में गुज़िश्ता साल से एक तालिबे इल्म ने दौरे में ये तहरीक शुरू की थी कि भाई जुमेरात के दिन रात में इशा के बाद कुरान शुरू किया जाता है और फजर तक खत्म कर दिया जाता है। तो माशाल्लाह गुज़िश्ता साल काफी तलबा जुमेरात को कभी 150, कभी 200, कभी 400, कभी उससे ज्यादा बच्चे कुरान पढ़ते थे। अभी कुछ दिनों पहले उस तालिबे इल्म का मैसेज आया, कहा कि हजरत में बड़े हजरत की खबर भी लेने आना चाहता हूँ और थोड़े दिन बचे हैं तो एक दो जुमेरात वहां रहकर वो पहले पढ़ने के जमाने में जो काम करता था वो भी करने के लिए आना चाहता हूँ। मैंने कहा नेकी और पूछ बिल्कुल आप आ जाइए, तो शायद वो भी आने वाले हैं। तो 200 बच्चों के नाम आए, 210 बच्चों ने नाम दिए हैं जो एक बैठक में कुरान पढ़ना चाहते हैं। तो और भी जिन बच्चों को इसमें दिलचस्पी हो, इस तरह से आदत बनती है। हजरत सहाबा में बड़ी तादाद उन लोगों की थी जो रोजाना इशा के बाद कुरान शुरू करते थे और फजर तक कुरान खत्म। हजरत उस्मान बिन अफ्फान उनका तो मामूल था और वो भी नमाज में, ऐसे बैठे बैठे नहीं, कैसे नमाज में वो एक रकात में
قل اعوذ برب الفلق تک پڑھتے تھے اور دوسری رکعت میں قل اعوذ برب الناس. ہم تو اگر تراویح کے اندر میں دو چار رکو زیادہ پڑھ دے تو اوپر نیچے ہونا کیا ہو جاتے ہیں, وہ گھوڑا کیسا اوپر نیچے کرتا ہے پاؤں ویسے, اور پیچھے تو سلام پھرتے ہی, ارے امام صاحب ذرا لوگوں کا خیال رکھا کرو, اتنا بٹھا پڑھتے ہو ایک ساتھ میں. چونکہ دیکھو کسی آدمی کو جب کسی چیز کا جنون, اس کا عشق, اس کی محبت ہو تو اس کے لیے ہر چیز برداشت کرتا ہے. اب دیکھتے ہیں نا کرکٹ کھیلنے والے گھنٹوں تک کھڑے رہتے ہیں نا میدان میں, فٹ بال کھیلنے والے گھنٹوں تک دوڑتے رہتے ہیں, جنون شوق, پورا پورا دن نہیں پانچ پانچ دن تک کرکٹ کھیلتے, ارے کھیلتے ہیں نا. تو کیوں؟ اس لیے کہ ان کو ایسا ہے کہ بھائی ان کو شوق ہے, ان کو پیسے ملتے ہیں, ان کے سامنے نفع ہے. تو ایسے ہی انسان کے سامنے اگر اپنی آخرت کا نفع ہو تو اس کے لیے بھی کھڑا ہونا کوئی مشکل نہیں ہے. ایک بزرگ کہتے ہیں کہ ہم نے جب دنیا میں موبائل آیا اور موبائل میں دیکھا کہ لوگ گھنٹوں میں کھڑے کھڑے دیکھتے رہتے پاگل کی جیسے, تو کہا ہم کو سمجھ میں آیا کہ جب انسان موبائل کو لے کر چار پانچ گھنٹے کھڑے کھڑے کچھ بھی دیکھ سکتا ہے تو ہمارے بزرگوں نے جو قرآن کریم کو آٹھ سات گھنٹوں میں کھڑے ہو کر پڑھا, اب ہم کو سمجھ میں آیا کہ انہوں نے کیا ہوگا, کہ جب یہ کر سکتے تو وہ کیوں نہیں کر سکتے. سمجھ نہیں بات. تو اس لیے بہرحال انسان کو شوق اور ذوق ہو تو سب آسان ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن کو کثرت سے پڑھنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرمائے. اور ایک چیز, آئندہ کل وہ اردو کا پرچہ پہلی بار پڑھیں گے, پرچے شروع کر دیے اور دوسرے دن ریاض سکھائے. اچھا آپ کا آئندہ کل پہلی مرتبہ حفظ کے طلبا کا اردو کا پرچہ ہے. اردو کا کیا ہے آپ کا پرچہ, پرچہ سمجھتا ہے نا, سمجھا ہے. تو اس میں سوال ہوگا اور نیچے آپ کو اس کا جواب لکھنا ہوگا, تو آپ کو ابھی سے لکھنے کی عادت آنی چاہیے. تو آپ کا پرچہ ہوگا اور پھر آپ تو ماشاءاللہ ابھی ریاضی بھی پڑھنے لگے نا, تو پرسوں آپ کا ریاضی کا پرچہ ہے. پرسوں کس کا پرچہ ہے؟ ریاضی کا. آپ کوشش کریں, اس میں کیا ہے آدمی کو سب سیکھنا چاہیے. ارے بھائی اس آج کی دنیا کو کیا کہتے ہیں معلوم, اسکلز کی دنیا. اسکلز کس کو کہتے ہیں؟ اردو میں اس کا ترجمہ کرو تو مہارت, یعنی مختلف مہارتیں انسان کے پاس ہونی چاہیے. آپ کو عربی بھی آنی چاہیے, اردو بھی آنی چاہیے, لکھتے بھی آنی چاہیے, پڑھتے بھی آنی چاہیے, بولتے بھی آنی چاہیے, ریاضی بھی آنی چاہیے, لکھتے بھی آنا چاہیے, اور منہ پر بھی حساب کرتے آنا چاہیے, کیلکولیٹر میں بھی حساب کرتے آنا چاہیے. تو ظاہر یہ ساری چیزیں انسان کو دنیا میں کبھی بھی کام آ سکتی ہے. بہرحال اللہ رب العزت ہم سب جو بھی محنتیں کر رہے ہیں تعلیم کے لیے اور ہمارے طلبا کی ترقی کے لیے, اللہ ان سب کو قبول فرمائے, اور اللہ رب العزت ہم سب کو اخلاص عطا فرمائے, ریاکاری سے, عجب سے, کبر سے, فخر سے, اور حاسدین کی حسد سے, فتین کے فتنے سے, شریروں کی شرارت سے, دشمنوں کی عداوت سے, اور ہمارے اپنے نفس کے شر سے ہماری حفاظت فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شفیعنا وسندنا مولانا محمد مبارک وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انك عفو كريم ملك تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء أحزابنا وجلاء أحزابنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا, اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خيرا وبالراء رحمة وبالدال دليلا وبالذال ذكاء وبالزاء زكاة وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاحا وبالطاء طرابة وبالظاء ظفرا وباللام لطفا وبالميم موعظا وبالنون نورا
وبالواو وصلا وبالهاء هدايه وبالياء يقينا. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں کو معاف فرما, ہماری لغزشوں کو درگزر فرما. اے مولا کریم, قرآن کریم کے ختم کی برکت سے اے اللہ ہم سب پر دنیا اور آخرت کی ہر قسم کی آفتوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے طلبہ نے جس قرآن کو اوابین میں پڑھا ہے, اپنی درسگاہوں میں پڑھا ہے, اپنے اساتذہ کو سنایا ہے, اے اللہ ان کے پڑھنے پڑھانے کو قبول فرما, اساتذہ کے سننے کو قبول فرما. اے مولا کریم اس کا اجر و ثواب ہمارے تمام کے تمام جامعہ کے متعلقین و متوسلین کو عطا فرما, جامعہ کے تمام تعاون کرنے والوں کو عطا فرما. اے مولا کریم اس کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, تمام انبیاء اور تمام صحابہ اور تمام محدثین اور فقہا اور اصولیین اور علماء اور ہمارے تمام سلف صالحین کو عطا فرما. اے اللہ ہمارے طلباء کے تمام رشتے داروں کو اس کا ثواب عطا فرما. اے ذوالجلال والاکرام ہم کو قرآن کریم اخلاص کے ساتھ خوب اچھی طرح سے تیری رضا کے لیے پڑھنے کی توفیق عطا فرما. قرآن کو ایک مرتبہ حفظ کر لینے کے بعد وہ ہمارے سینوں سے نہ نکلے, اے اللہ اس کے اسباب مہیا فرما. ہمارے ان تمام بچوں کو اور ہم سب کو قرآن پختہ یاد ہو جائے ایسے فیصلے فرما. جیسے ہم نے قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ کیا, اے اللہ اس کے معنی کو بھی ہمیں سمجھنے کی توفیق مرحمت فرما, اس کے پیغام کو دنیا کے ہر ہر فرد تک پہنچانے کی توفیق مرحمت فرما. اے اللہ اس پر عمل کرنے کی بھی ہم سب کو توفیق مرحمت فرما, اور اس قرآن کو ہمارے لیے قبر میں عذاب قبر سے نجات کا ذریعہ بنا. کل قیامت کے دن اے اللہ قرآن کریم کو ہمارے لیے سفارشی بنا. جن لوگوں نے قرآن کو پڑھا ہوگا مگر اس کا حق ادا نہیں کیا ہوگا, کل قیامت کے دن قرآن ان کے خلاف حجت ہوگا. اے اللہ قرآن کو ہمارے خلاف حجت بننے سے ہماری حفاظت فرما. قرآن کو ہمارے لیے, ہمارے والدین کے لیے, ہمارے رشتہ داروں کے لیے اور امت کے تمام افراد کے لیے عذاب جہنم سے خلاصی اور جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ بنا. اے پروردگار عالم ہم نے جو مانگا عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گیا وہ عطا فرما, ہم نے اپنے اعتبار سے مانگا تو اپنے شان شان عطا فرما. اے اللہ ہمارے جامعہ کی حفاظت فرما, اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے اندر سے باہر سے ہمارے اپنے نفس کے شر سے جامعہ کی حفاظت فرما, حاسدین کی حسد سے, فتین کی فتنے سے, شریروں کی شرارت سے, دشمنوں کی عداوت سے, اے اللہ بری نظر سے دیکھنے والوں سے اس کی حفاظت فرما. اے اللہ رئیس جامعہ کی عمروں کو عافیت کے ساتھ ناراضی نصیب فرما. اے مولا کریم ہر قسم کی پریشانی اور ہر قسم کی تکلیف کو ان سے دور فرما دے. اے مولا کریم قرآن کی برکت سے اے اللہ ان پر اپنا خصوصی فضل نازل فرما. حافظ اسحاق صاحب کو اے مولا کریم اجر عظیم عطا فرما. اے اللہ ہمارے دادا اور ہمارے رشتہ دار اور ہمارے بچے اور اساتذہ اور ہمارے متعلقین و متوسلین اور جامعہ کے معاونین کے تمام رشتہ دار جو تیرے پاس آ چکے ہیں ان سب کو اے اللہ قرآن کریم کی برکات سے مالا مال فرما اور ان سب کو اس کا اجر و ثواب عطا فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقۃ الفعل میں قبول فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.